हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको ये बताऊंगी कि स्टेटस बनाने के लिए रिंगटोन कैसे डाउनलोड करें। तो सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। यहाँ पे आपको सर्च में ट्रेंडिंग रिंगटोन टाइप करना है। फिर यहाँ पे नीचे mopcup.net ये साइट दिखाई दे रही है, यहाँ पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे आपको बहुत सारी रिंगटोन दिखाई दे रही है। ये सब ट्रेंडिंग रिंगटोन है। आप इसमें से देखो, मैं आपको एक रिंगटोन दिखा देती हूँ। अगर आपको ये डाउनलोड करनी है तो यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक करना है। डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे नीचे आना है। यहाँ पे डाउनलोड MP3 फॉर एंड्रॉयड दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक करना है। ये मेरे मोबाइल में पहले से डाउनलोड है, मैं फिर से डाउनलोड करती हूँ। यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है। ये देखो, रिंगटोन डाउनलोड हो गई है। अगर आपको कोई और रिंगटोन चाहिए तो यहाँ पे देखिए ऊपर एक ऑप्शन है सर्च में, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब मैं एक रिंगटोन आपको बता दूँ, जैसे कि मुझे लूट गई, ये डाउनलोड करनी है। देखो, ये लूट गए सॉन्ग की बहुत सारी रिंगटोन्स आ गई है। आपको जो चाहिए हम वो डाउनलोड कर सकते हैं।